आप देख रहे हैं डार्क फाइल्स। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर। बात आज से तकरीबन 8 साल पुरानी है। तब मैं अपनी पत्नी के साथ गांव में रहा करता था। मेरी पत्नी गांव के एक सरकारी अस्पताल में काम किया करती थी और मैं उस अस्पताल के पास ही में एक सरकारी दफ्तर में काम किया करता था। इसलिए हर रोज जब मेरी काम से छुट्टी होती थी तब मैं अस्पताल से अपनी पत्नी को लेकर साथ ही में घर जाया करता था। गांव में हमारा जीवन बहुत अच्छे से ही गुजर रहा था, बस तब तक जब तक मेरे साथ वो घटना नहीं घटी। दरअसल हुआ कुछ यूं था कि उन दिनों बरसात का मौसम चल रहा था। दिन रात हर वक्त बारिश ही बारिश हो रही थी। जैसे तैसे मैं और मेरी वाइफ काम पर तो पहुंच गए, मगर अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि घर वापस कैसे जाया जाए, क्योंकि शाम के 7:30 बज चुके थे मगर बारिश एक ही धुन में बरसे जा रही थी। सुनने में आ रहा था कि गांव के सभी नदी नाले उफान पर हैं। खैर, दफ्तर में बैठे बैठे शाम रात में तब्दील हो गई, मगर बारिश पल भर के लिए भी नहीं रुक रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ बहा ले जाएगी। रात के तकरीबन 8:45 बजे जब काम से छुट्टी हुई तो बारिश तब भी हो ही रही थी, मगर बारिश की रफ्तार थोड़ी कम हो चुकी थी। मैंने इसी मौके का फ़ायदा उठाया और दफ्तर से निकलकर चल पड़ा उस हॉस्पिटल की ओर जहां मेरी पत्नी नर्स का काम किया करती थी। रास्ता एकदम सुनसान था। मेरे अलावा दूसरा कोई शख्स नजर नहीं आ रहा था और नजर आएगा भी कैसे। कोई पागल ही होगा जो इस मौसम में घर से बाहर निकलेगा। खैर, मैंने मन ही मन ये सोच लिया था कि अगर कल भी ऐसी ही बारिश हुई तो कल काम पर नहीं आऊँगा। बारिश की रफ्तार कम जरूर थी, मगर मौसम को देखकर ऐसा लग नहीं रहा था कि ये रफ्तार ज़्यादा देर तक रहेगी। लिहाजा मैं जल्दी जल्दी अपने कदम आगे बढ़ाने लगा। मेरे दफ्तर से वो अस्पताल ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए मुझे अस्पताल पहुंचने में ज़्यादा वक्त भी नहीं लगा। हॉस्पिटल पहुंचकर मैं सीधे अस्पताल के छोटे से रिसेप्शन पर गया। रिसेप्शन पर बैठा आदमी मुझे देखते ही पहचान गया और मेरे कुछ बोलने से पहले ही उसने मुझसे कहा, थोड़ी देर वेटिंग एरिया में जाकर बैठिए, आज उनका काम खत्म होने में वक्त लगेगा। हॉस्पिटल में ज़्यादा मरीज होने की वजह से अक्सर मेरी वाइफ को छुट्टी देर से मिलती थी, तो इसमें कोई नई बात नहीं थी। लिहाजा मैं वहाँ से वेटिंग रूम की ओर बढ़ने लगा। चलकर मैं वेटिंग रूम के पास गया और दरवाज़ा सरकाकर अंदर दाखिल हुआ। वो वेटिंग रूम थोड़ा अलग किस्म का था, क्योंकि उस वेटिंग रूम में सिर्फ हॉस्पिटल में काम करने वालों के परिजन ही रुक सकते थे। खैर, वेटिंग रूम में मेरे अलावा और कोई नहीं था, लिहाजा मैंने अंदर से वेटिंग रूम का दरवाज़ा बंद कर लिया और चुपचाप एक कुर्सी पर जाकर बैठ गया। बाहर अब बारिश काफ़ी तेज हो चुकी थी, जिसका अंदाज़ा मुझे पहले ही लग गया था। खैर, बैठे बैठे 10 से 15 मिनट गुजरे और 15 मिनट से आधा घंटा, मगर अभी तक मेरी वाइफ का काम ख़त्म नहीं हुआ। ऐसे ही बैठे बैठे कब मेरी आंख लग गई पता ही नहीं चला। पता नहीं कितनी देर बाद, मगर जब मेरी आंख खुली तो वेटिंग रूम के दरवाजे पर कोई दस्तक दे रहा था और दस्तक के साथ ही साथ किसी के रोने की आवाज़ आ रही थी। कोई बच्चा था। मैंने सोचा शायद कोई बैठने के लिए आया होगा। ये सोचकर मैं अपनी जगह से उठा और दरवाजे के पास जाकर दरवाज़ा खोला, मगर दरवाज़ा खोलते ही मैं दंग रह गया, क्योंकि बाहर कोई नहीं था। मुझे बहुत हैरानी हुई कि आखिर इतनी जल्दी दरवाज़ा पीटकर
कौन भाग गया। और सबसे अजीब बात तो ये थी कि बच्चे के रोने की आवाज़ भी बंद हो चुकी थी। खैर, जहन में उमड़ते ढेर सारे सवालों को लेकर मैंने फिर से दरवाज़ा बंद कर लिया। दरवाज़ा बंद करके अभी मैं सीट की तरफ 2 कदम बढ़ा ही था कि तभी वो बच्चे के रोने की आवाज़ और दरवाजे पर दस्तक फिर से शुरू हो गई। लेकिन इस बार पता नहीं क्यों मुझे थोड़ा डर सा महसूस हो रहा था, जबकि उस वक्त डरने जैसी कोई बात ही नहीं थी। खैर, हिम्मत जुटाकर मैंने फिर से दरवाज़ा खोला, मगर इस बार भी कोई नहीं था। लेकिन इस बार बच्चे के रोने की आवाज़ बंद नहीं हुई। तभी जब मैंने ज़मीन पर देखा तो मैं हैरान हो गया, क्योंकि ज़मीन पर एक बच्चा पड़ा हुआ था और वही बच्चा जोर जोर से रोए जा रहा था। उस बच्चे को ऐसे फर्श पर पड़ा देख मुझे बहुत अजीब लगा कि आखिर इस बच्चे को यहाँ पर ऐसे कौन छोड़ गया। मैंने उस बच्चे को ज़मीन पर से उठाकर अपने गोद में ले लिया और उसे चुप कराने की कोशिश करने लगा। उस बच्चे को चुप कराते कराते मैंने उस पूरे गलियारे में नज़र दौड़ाई, मगर वहाँ कोई नहीं था। अभी मैं उस बच्चे को चुप करा ही रहा था कि तभी उस बच्चे के रोने की आवाज़ के साथ ही साथ एक और आवाज़ पूरे फिज़ा में गूंज गई। वो आवाज़ किसी के पायल छमछमाने की थी। मैं एक झटके से उस आवाज़ की ओर मुड़ा तो मेरा पूरा शरीर मानो जम सा गया। मेरी धड़कनों की रफ्तार 7वें आसमान तक पहुंच चुकी थी, क्योंकि गलियारे के दाईं ओर से एक औरत चलते हुए मेरी ओर आ रही थी। उस औरत का चेहरा इतना डरावना था कि मैं उसे शब्दों में बयां नहीं कर सकता। उस औरत की आंखें नहीं थी, आंखों की जगह सिर्फ 2 काले काले गड्ढे थे। तभी उस औरत ने एक भारी कर्कश आवाज में कहा, वो बच्चा मेरा है, मुझे दो। उस औरत के इतना कहते ही पता नहीं क्यों उस बच्चे का रोना एकदम से बंद हो गया। मैंने जब उस बच्चे की ओर देखा तो अब वो बच्चा भी बहुत अजीब सा दिखने लगा था। उसकी आंखें लाल चमकने लगी थीं। ये सब देखकर मैं समझ गया कि बात क्या है। मैंने उस बच्चे को वहीं छोड़ दिया और वेटिंग रूम के अंदर आकर दरवाज़ा बंद कर लिया, जिसके कुछ देर बाद तक भी बच्चे के रोने की आवाज़ आती रही। मगर कुछ ही देर में मेरी पत्नी वहाँ आ गई, तब जाकर मेरी जान में जान आई। मैंने जब इस बात का जिक्र अपनी पत्नी से किया तब उसने कहा, दरअसल कुछ दिन पहले ही एक औरत अपने साल भर के बच्चे का इलाज करवाने इस हॉस्पिटल में आई थी, मगर उसके बच्चे को एक बहुत गंभीर बीमारी थी और उसे बचाया नहीं जा सका। और अपने बच्चे को खो देने के गम में उस औरत ने भी इसी अस्पताल के इसी फ्लोर से कूदकर अपनी जान दे दी थी, और शायद उसी की आत्मा थी। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो मैं आपका दोस्त आर्यन जल्द ही मिलूँगा आपसे ऐसी ही एक कहानी के साथ।